हेलो दोस्तों, आज का वीडियो है 3 पैरेलल ब्रिजेस का। दोस्तों, ये तीनों ब्रिजेस बिलासपुर की अरपा नदी पर बने हैं। बीच वाला ब्रिज 94 इयर्स पुराना है। 30 जुलाई 1926 को ये बनकर तैयार हुआ। बगल के दोनों ब्रिजेस हाल ही में बनकर तैयार हुए। ये आर्किटेक्चर मुझे देखने में बहुत अच्छा लगा, इसलिए मैंने इसका एक वीडियो बना दिया।